ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਉਹ ਅਫੀਮ ਬੀਜ ਲੈਣਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਨਕਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਫੀਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੋਊਗਾ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਇਨਕਮ ਹੁੰਦੀ ਹੋਊਗੀ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਇਸ ਵਕਤ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਇੱਕ ਅਫੀਮ ਦੇ ਖੇਤ 'ਚ ਖੜ੍ਹਾਂ, ਠੀਕ ਆ। ਫਿਲਹਾਲ ਇੱਥੋਂ ਅਫੀਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੱਟੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਲਗਭਗ ਫਰਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਟ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਡੋਡੇ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ, ਜਿਵੇਂ ਕੁਝ ਕੁ ਡੋਡੇ ਹਰੇ ਆ ਇਹ ਵਾਲੇ, ਠੀਕ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੱਟ ਲਾ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਅਤੇ ਸਵੇਰੇ ਉਹ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਕਲੈਕਟ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਠੀਕ ਆ। ਅਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਫੀਮ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਕੀ ਡੋਡਾ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਕੀ ਉਹਦੀ ਪੌਪੀ ਹਸਕ ਬਣ ਜਾਂਦੀ, ਇਹਨੂੰ ਭੁੱਖੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਜੇਕਰ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਲਾਉਂਦਾ ਤਾਂ ਆਹ ਪੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਚਾਹ 'ਚ ਵਾਲ ਕੇ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪੀ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੋਟਾ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਖਾ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਖੇਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਰੁਪਏ ਮਿਲਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਸਾਨ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਉਣਾ, ਪਰ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਜੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਆਹ ਉੱਪਰ ਜਾਲ ਲੱਗਿਆ, ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਕਿਉਂ ਲੱਗਿਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਪੰਛੀ ਆ ਆ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੋਤੇ ਬਹੁਤ ਖਾਂਦੇ ਆ, ਤੋਤੇ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਖਾ ਸਕਣ। ਦੂਜਾ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਮੱਕੀ ਬੀਜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੱਕੀ ਬੀਜਣ ਦਾ ਕਾਰਨ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪਸ਼ੂ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਨੀਲੀ ਗਾਂ ਇੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਪਸ਼ੂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾ ਨਾ ਸਕਣਾ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਪੰਛੀ ਆਉਂਦੇ ਵੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸਾਰੇ ਸਾਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲਾ ਖਾ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਇਹ ਦੂਜਾ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਤੀਜਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਤੂਬਰ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਜਦੋਂ ਇਹਨੂੰ ਲਾਉਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਠੰਡ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੀਤ ਹਵਾਵਾਂ ਵਗਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਉਹ ਸੀਤ ਹਵਾਵਾਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਲੱਗਣ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਮੱਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਗਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹ 2.5 ਕਨਾਲਾ ਥਾਂ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਖੜ੍ਹਾ, ਠੀਕ ਆ, ਤਾਂ ਲਗਭਗ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ 2.5 ਕਨਾਲਾ, ਇਹਨੂੰ ਅੱਧਾ ਬਿੱਘਾ ਬੋਲਦੇ ਰਾਜਸਥਾਨ 'ਚ, 5 ਕਨਾਲਾਂ ਦਾ ਬਿੱਘਾ, ਆਪਣੇ 8 ਕਨਾਲਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਕਿੱਲਾ, ਠੀਕ ਆ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚੋਂ ਕਿੰਨੀ ਫੀਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਰੁਪਏ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਕਮਾ ਲੈਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਹੋਇਆ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 60 ਘਰ ਹੈ, 1997 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਇਸੈਂਸ ਜਾਰੀ ਹੋਏ ਆ, ਲਗਭਗ ਬੇਬੇ ਵੀ ਹੈਗੀ ਆ 25 ਸਾਲ, ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 25 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖੇਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਹਾਲਾਤ ਚੰਗੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਗਾਣਿਆਂ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਾਣਾ ਗਾਉਂਦੇ ਆ, ਜੇਕਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਚਾਂਦੀ ਦੀ ਡੱਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੀਮ ਰੱਖਦਾ, ਹੈ ਨਾ, ਚਾਂਦੀ ਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਫੋਰਚੂਨਰ 'ਚ ਫੀਲ ਕਰਦੇ, ਮੈਂ ਫੋਰਚੂਨਰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਿਹਨੇ ਫੀਮ ਖਾਣੀ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਆ? ਨਮਸਕਾਰ ਬਈਆ। ਨਮਸਤੇ ਬਈਆ। ਸਭ ਪਹਿਲੇ ਚਲੋ ਆਪਕਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੋ ਆਪ ਹਮਸੇ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਤੋ ਬਈਆ ਇਹ ਕਬ ਸੇ ਆਪਕਾ ਪਰਿਵਾਰ ਪਹਿਲੇ ਖੇਤੀ ਕਰ ਰਹੇ? मतलब ये लगभग ये 1997 में, मतलब 97 में ये लाइसेंस हुआ है, और इसका ऐसा रहता है कि हर साल आपको क्वालिटी के साथ सरकार को अफीम देनी पड़ती है, तभी जाके आपका अगले साल लाइसेंस आता है। तो आपको जैसे जे आपका आपने बोला आधा बीघा है, आपके पहले गांव में कितने लोगों को लाइसेंस इशू हो चुका अभी? उसका तो देखो कन्फर्म तो आइडिया नहीं है, लेकिन अभी शायद गाँव में लगभग 60 पट्टे हैं, 60 लोग खेती कर रहे हैं। तो बेसिकली जब इसमें क्या क्या दिक्कत आती है, इसमें भी जो सुंडी वगैरह पड़ जाती है, जैसे जो होते हैं नदी वगैरह, दिक्कत तो देखो इसमें एक तो ज्यादा ठंड वन पड़ने से थोड़ी जलवल जाती है, तो उससे अफीम कम आ जाती है, बाकी इसमें बहुत सारे रोग भी होते हैं, दवाइयां वाइया खूब सारी छिड़कनी पड़ती है। जैसे अभी इसको तैयार करने में आपको 2.5 कनाला जगह कितना ऊपर कितने रुपए खर्चा है? लगभग खर्चा बहुत सारा हो जाता है, लगभग बता रहा हूँ, मतलब एक कोई अलग अलग है, जैसे कोई 50,000 की दवाई छिड़क देता है, कोई 1,00,000 की छिड़क देता है, कोई 10,000, कोई 20,000, मतलब अप्रोक्स नहीं, लेकिन खूब खर्चा 50,000 के लगभग इसमें दवाइयां छिड़क देते हैं, लोग दवाइयां छिड़क देते हैं। तो माता आप बात करोगे? हाँ बोल देगी वो। अच्छा माता आप ही खड़ जाओ, खड़ जाओ आप भी, दोनों ही जो दादी पोता है, तो दादी पोता दोनों है। यहाँ पे राजस्थान में ज्यादातर लेडीज बहुत काम करते हैं, मैंने माता जी से पहले ही बात की थी, मैं कहता ही सारा दिन खेतों में भी पहले काम करना, घर में भी काम करना, राजस्थान की औरतें बहुत काम करती हैं, बहुत काम करती है, हम तो 4 बजे सुबह 4 बजे उठ के काम करना पड़ता है आपको करना। इधर आ जाइए थोड़ा साइड को। तो ये बताइए कि आप तो आपकी काफी उम्र है, कब से ये खेती हो रही है आपके, आपकी 50 साल से ही हो रही है। 50 साल से हो रही है, तो लगातार जो राजस्थान सरकार है इसी क्षेत्र में लगातार इन्हीं खेतों में हो रही है ना, हर साल खेत भी बदलना पड़ता है? नहीं कोई बदलते भी है नहीं, इसी में करते हैं, इसी में करो भले बदलते रहो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आपने आपके 50 साल हो गए हैं, और पंजाब के लोग, क्योंकि मैं ज्यादातर पंजाब भी मुझे देखते हैं, हरियाणा वाले लोग देखते हैं, तो उनको लगता है कि जो अफीम के
जो काश्तकार होंगे है ना, तो वो ज्यादा अमीर होंगे। मैं आपसे पूछता हूँ बात कि इसका कितना भाव रहता है, मान लो सरकारी रेट कितना रहता है इसका? ऐसा है कि एक तो 4 महीने की किस्त है, 4-5 महीने की। इसमें क्या होता है कि इसकी हर चीज मिलती है। जैसे अफीम है, मान लो सरकार इसको देती है 15-20 हजार रुपए, सरकार लेती है 6 किलो 7 किलो अलग अलग। नहीं, ये मैं पूछ रहा हूँ, 7 किलो मान लो सरकार ने लेती है, 6 किलो नीला पौधा है। हाँ, ये नीला पौधा है, ये बता रहा है, ये खीम का पौधा जो बता रहे हैं। मैं यही पूछना चाहता हूँ कि जो 6 मान लो 6 किलो या 7, जैसे 10 आरी है इसका एक लाइसेंस हुआ है, तो ये 10 आरी अफीम है, तो 10 आरी अफीम को हमारे को 6 किलो मतलब 600 ग्राम पर आरी देना पड़ता है। तो 6 किलो हो रही है 10 किलो आ रही है, 10 आरी की 6 किलो अफीम हमारे को सरकार को देनी है। तो सरकार को उसका हमारे को पैसा देगी, जैसे किलो के हिसाब से वो देती है 1500 रुपये, 2000, तो 15-20 हजार रुपये लगभग सरकार दे देती है। लेकिन जो क्या होता है इसका डोडा होता है, ये भी लगभग मतलब पहले तो सरकार लेती थी, मतलब सरकार लेती है, तो ये जो डोडा होता है ना वो कॉस्टली होता है। ये भी मतलब 50 हजार रुपये क्विंटल, ये मतलब 50 हजार रुपये क्विंटल होता है, तो इसका किसान को 1 लाख रुपए इसका मिल जाता है। ये सरकारी तौर पे बेच सकता है डोडा को? तो पहले सरकारी तौर पे बेचते हैं, लेकिन आजकल सरकार इसको नष्ट करवा देती है। लेकिन लीगलाइज तो सरकार के पहले ले लेती थी, अब नहीं लेती। हाँ, तो ये सबसे बड़ी बात है कि आप ये बात समझें, तो पंजाबी की गल समझो। और इसका जो जो दाना होता है ना, दाना वो भी मतलब लगभग 1 लाख रुपए किलो मतलब क्विंटल है। दाना मतलब जो बीज होता है? जो बीज होता है, तो वो भी निकलता है, जैसे इसमें से निकलेगा लगभग 2-3 क्विंटल, तो उसका भी पैसा मिल जाता है। जैसे 1 लाख रुपए भाव है तो 2 लाख रुपए उसका मिल गए, तो मतलब वो सरकार खरीद लेती है। हाँ, वो तो मंडियों में बिकता है, सरकार खरीदती है, सरकार नहीं खरीदती, वो तो अपन ओपन मंडी में जैसे बेचते हैं लीगल तौर पे आप बेच सकते हैं, लीगल बेच सकते हैं। मतलब को ये मान लिया जाए, पहले गल था पंजाबी गल दिमाग दे विचों कर दगे, सानू लगदा कि फीम दी कीमत शायद 2-2.5 लाख रुपए सरकार हुंदी है। भाई ने दस्या ये, तो हूँ मैं झूठ नहीं मारता, क्योंकि मैं सुनी सुनाई तो गल तो करे जिंदगी विश्वास नहीं किया, जिन्हें चक मैं आप जाके नेड़ो ना देखा उन्ना चर जरा है नहीं है। सो सिर्फ जो सरकारी कीमत है फीम की, वो 1500-2000-2500 इतनी रहती है ना तई। तो मान लो 2000-2500 इतनी है, सो 6 किलो देनी पड़ती है सरकार, इनके खातों में पैसे आते हैं ना, तो कितने टाइम बाद खातों में पैसे आते हैं? आ जाते हैं वो तो 1 महीने 15 जैसे तो लोग उसके आ जाएंगे अभी तो। अच्छा ये दाना है, इसको खसखस दिखाई, एडो बोलते हैं खसखस, इसको खसखस बोलते हैं, जो सीधा दाना निकलता है इसका, आप कहने ताई नू बोलते हैं पंजाबी च, खसखस की खेती करते हैं, क्योंकि ये खसखस तीसरा प्रोडक्शन है। पहले फीम, ऊपर इसकी पॉपी हस्क बन जाती है मुझे लगता है पीके, तो बीच में जो निकलती है वो खसखस निकलती है, और इसको हम बीच बेच सकते हैं। इसको सरकार नष्ट करवाती है खेतों में। अच्छा, किसको नष्ट कराती है? ये इसको, अच्छा, ये जो पीने के काम आता है ना वो, ये खाने के पुक्की होगी। पॉपी हस्क किसका बनता है? इसका बनाता है, इसको चूरा बनाता है। अच्छा, इसका ऐसे ऐसे करके चूरा बना देते हैं, तो चूरे का मुझे लगता है ये सारा चीजा बनाते हैं ना। तो ये जो ये खसखस है जो नॉर्मली खा ही सकते हैं वो तो आराम से ना। सो एक मान लो इसका मतलब है कि फीम, सब तो पहला दसा फीम सरकार सिर्फ 2000-2500 रुपये किलो लेंदी है, एवं ना चक्के ला लो ठीक है। पर हाँ, इन्हों एदा फायदा होता कि उसमें खसखस आ जाती है, खसखस इसमें 1 लाख रुपए की हो जाती है। हाँ, आराम से, आराम से। हाँ, 1 लाख रुपए की खसखस 1 लाख रुपए की हो जाती है, 1.5-2 लाख रुपए तक हो जाती है। मतलब जैसे इसमें अलग अलग है, जैसे इसमें शायद 2 क्विंटल दाने हो जाएंगे। हाँ, तो 2 क्विंटल दाने भाव के ऊपर है, कितना भाव रहता है लगभग, पिछली बार 70-80 हजार भाव था, 1 लाख रुपए भी इसका भाव चलता है, तो 2 क्विंटल हो तो 2 लाख रुपए भी हो जाते हैं। सो फीम की खेती करने के जरा आप ये मानेंगे कि 2.5 लाख रुपए की फसल हो जाती है सारी सारी, तो 4 महीनों में तो 50 हजार आपका खर्चा आ जाता है। सो मतलब एक गल हैगी सरकार नूं भी ये चाहिए जो किसान बचाने, एक गल ये भी है जो मैं कल फीम नूं छड़ दिया तो फीम तो इन महंगी नहीं विकती सरकारी तौर पर, पर खसखस महंगी विकती है। तो यह मान लो जो 1 नंबर के जोड़ा है, 4 कनाल मतलब 2.5 कनाल चो या पक गए, जे किसी को 1.25 किला भी है, 2 कनाल तो लगभग 2.5 कनाल के इन्हों 2 लख रुपया छड़ जाता है, एक जोड़ा है 2.5 कनाल के। जेकर पंजाब छोटा करा पानी कितना चाहिए इसको? पानी तो मतलब वही जो नॉर्मल पौधा है पानी लेता है, ऐसा कुछ ज्यादा नहीं है कि जैसे गन्ने वन्ने की तरह पानी। और ये मैं ये बताइए कि जैसे लोग सोचते हैं जहाँ पे फीम होगी वहाँ पे लोग बहुत सारी फीम खाते होंगे, आपके गांव में जहाँ आसे पास में कितने लोग फीम खाते होंगे? मेरे को तो ऐसा लगता है कि जैसे हमारे गाँव में किसान विसान ऐसा कोई नहीं होगा जो अफीम पीता होगा, ऐसे अफीम लेता होगा, ऐसा कुछ नहीं है। अफीम मतलब इधर बहुत कम खाते हैं, जैसे जो उगाते हैं ना वो इतनी अफीम नहीं लेते हैं, बिल्कुल नशा वशे में बिल्कुल इंक्लूड नहीं है। अच्छा, तो ये गल है क्योंकि ये भी सरकार पंजाब दे विच कहिंदी है जे आपां फीम बुलाती तो सारे बंदे
ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਫੀਮ ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ। ਸੋ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਆ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਲਿਆ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇ ਸਕਦਾ ਕਿੱਥੋਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਾਰਨਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਜੇਕਰ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਮਾਂ ਛੋਟੇ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਆ ਜੇ ਬਚਾਉਣੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਹੈਗਾ। ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਤਾਂ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਜੇ ਇਨਕਮ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੇਖਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜੇਕਰ ਦੋ ਕਨਾਲ ਵਾਲਾ 2 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਕਮਾ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਯਾਰ ਠੀਕ ਹੈ ਕੰਮ। ਪਰ ਜੇ ਇਹਦਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਦੇਖਾਂ ਤਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਚੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਅਤੇ ਚੀਨੀਆਂ ਦੀਆਂ 2 ਅਫੀਮ ਜੰਗਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਜੇਕਰ ਨਸ਼ਾ ਮਾੜਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਤਾਂ ਯਾਰ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਆ ਕਿ ਉਹਨੇ ਕੀ ਲੈਣਾ, ਚੰਗਾ ਲੈਣਾ ਜਾਂ ਮਾੜਾ ਲੈਣਾ, ਨਫ਼ਾ ਦੇਖਣਾ ਜਾਂ ਨੁਕਸਾਨ ਦੇਖਣਾ। ਤੋ ਆਪ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਯਹਾਂ ਪੇ ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਅਫੀਮ ਕਾ ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਇਹ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਆਂਗੇ। ਸੋ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਗਰਾਊਂਡ ਰਿਪੋਰਟ?